কাশ্মীরের দিকে নজর রাখা যাক উত্তর থেকে দক্ষিণ কাশ্মীর একযোগে চলছে তল্লাশি অভিযান সেখানকার এসআই অর্থাৎ স্টেট ইনভেস্টিগেশন এজেন্সি একযোগে পুরো দমসে নেমে পড়েছে এবং সেখানে চলছে তল্লাশি অভিযান বিভিন্ন জায়গায় কিন্তু তল্লাশি অভিযান তারা চালাচ্ছেন এবং সেখানেই বিভিন্ন সন্ত্রাসী কার্যকলাপ থেকে শুরু করে বেশ কিছু এলাকা তারা ঘুরে দেখছেন এবং অভিযানে নেমেছেন এবং সেখানেই মূলত বারামুল্লা থেকে শুরু করে শ্রীনগর একযোগে তদন্ত অভিযানে নেমেছে সেখানে যৌথ বাহিনী সঙ্গে রয়েছেন সেনাবাহিনীও তাদের তদন্ত করছেন এবং সহযোগিতার হাত বাড়িয়েও দিয়েছেন এসআই নেমেছে জাতীয় পুলিশ রয়েছে সেখানে রয়েছে শ্রীনগর পুলিশ থেকে শুরু করে জম্মু একযোগে বিভিন্ন থানা থেকে পুলিশও রয়েছে রয়েছে সঙ্গে এসআই অর্থাৎ স্টেট ইনভেস্টিগেশন এজেন্সির বেশ কিছু তদন্তকারী রয়েছেন এই তল্লাশি অভিযানে মূলত সন্ত্রাসবাদের বিরুদ্ধে সন্ত্রাসী কার্যকলাপের বিরুদ্ধেই এই অভিযান তল্লাশি শুরু করেছে এসআই আর এই সমস্ত বিষয় নিয়ে জুড়ে গিয়েছে আমার সঙ্গে আমাদের প্রতিনিধি আদিল জম্মু এবং কাশ্মীর থেকে সরাসরি আদিল ফোন কলে রয়েছে अदिल, इस वक्त ऑपरेशन जारी है पुलिस और जज जो एजेंसियां है एकदम पूरा दौर से निकल चुकी है और मैदान पे नम चुकी है तुम्हारे पास क्या अपडेट है आदिल देखिए जिससे हमने देखा कि आज सुबह सवेरे जो एस आई की तरफ से एक रेड यहाँ पर डाली थी जो मल्टीपल लोकेशन पे चाहे हम सेंट्रल कश्मीर की बात करें या नॉर्थ कश्मीर की बात करेंगे और करीबन सोपोर बारामूला हंदवारा गांधीपल और श्रीनगर ऐसे जो काफी ज्यादा बिजी रहते हैं वहीं पर यहाँ पर एस की तरफ से जो है रेड इस वक्त चालू है और कहीं कही ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि टर्र केस के खिलाफ ये रेड जो है मल्टीपल लोकेशन पर इस वक्त जारी हो रही है रही अगर चम्मी सवाल की बात करेंगे आए दिन इस तरह के रेड का सिलसिला जो है जम्मू कश्मीर के अंदर देखने को मिल रहा है और कहीं कही ना कहीं जिस तरह से एजेंसीज की तरफ से लगातार कोशिशें की जा रही है कि जो ट्रैफिक एक्टिविटी यहाँ पर हो रही है कहीं ना कहीं इसी जब से उखाड़ जो है खत्म करने के लिए इस तरह के रेड जो है आए दिन देखने को मिल रहे हैं वही सूत्र के हवाले से माने तो फिलहाल रेड इन लोकेशन पर चल रहा है और अभी आ, ये तफसीत आ रही है की कि, किसी तरह की कोई गिरफ्तारी या कोई एफ आई आर जो इस हवाल से भी लॉन्च नहीं हुआ है नहीं। लेकिन थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है ये दिन भर रेड चल सकती है और करीबन हम देख रहे हैं की पिछले दिन हमने देखा था की साउथ कश्मीर के अंदर जो है जेल लाई गई थी जहाँ पर एक एफ आई आर भी जो है लॉन्च किया गया था वही इन मकामों पर जिन पर रेड चल रही है सोपोर बारामूला हंदवारा गांधीबल और श्रीनगर ऐसे एरिया जहाँ पर इस वक्त भी डोर टू डोर सर्च वहाँ पर चल रहा है और करीबन ये भी देखा जा सकता है कि इसमें कितनी गिरफ्तारियां हो सकती है और कितनी एफ आई आर इसमें लाए हो सकते हैं और हम देख रहे हैं की वादी कश्मीर के अंदर जिस तरह से जो ट्रर केसेस के हवाले से या ऑपरेशन ऑल आउट के हवाले से बात करेंगे जो माहौल इस वक्त जम्मू कश्मीर के अंदर है कई दिनों से माहौल इस वक्त बेहतर